सभी प्यार मोहब्बत धोखे पे लिख रहे हैं, तो चांद से तो हमारा पुराना वास्ता हो जाता है। तो आज मैंने उसी पे कुछ लिखा है। मुझे मेहंदी लगाने नहीं आती, लेकिन मुझे चांद वाली मेहंदी लगाने आती है। तो मेरी कहानी का टाइटल है चांद वाली मेहंदी। वो लड़की, उसने आज हाथों में मेहंदी सजाई है। अरे नहीं, शादी नहीं है उसकी आज, ना ही कोई त्योहार है, ना ही कोई दिवाली है आज, ना ही उसका महबूब आने वाला है। बस हथेलियों में बना वो चांद और उसमें छुपा चेहरा महबूब का, अधूरे अक्षरों में नाम लिख जब छुपाती है वो लड़की पूरी दुनिया से उन हथेलियों को, उन्हीं अधूरे शब्दों से तो छलकते हैं पूरे जज्बात। हिना की खुशबू जब बिखर जाती है महबूब की बाहों में, उस एक मखमली बोसे में उमड़ता है बेशुमार प्यार। शून्य हो जाता है मन कहीं वही कुछ चंद लम्हों के लिए। आज उन्हीं पलों को दोबारा जीना चाहती है वो, उन्हीं बीती खूबसूरत यादों को फिर से महसूस करना चाहती है। सूनी हथेलियों में वो चांद वाली मेहंदी उसे उस चांद वाले त्योहार की याद दिलाती है, जब बिना किसी नाम के भी उसने उसकी लंबी उम्र के लिए पूरा दिन अधरों को सूखा रखा था, जब बिन सुहागन उसने उसकी नाम की चूड़ियां पहनी थी। ऐसे रिश्तों में कोई एक जानता है कि इसकी उम्र कितनी है, और दूसरे को अंदेशा होता है कि इसकी उम्र तो बस इतनी ही है। सिमटते अल्फाजों में एहसास कहीं दम तोड़ने लगते हैं। वो खुलकर जीना तो चाहती है, पर बिखरते जज्बातों में उसको उसका अस्तित्व नहीं मिलता। इस चांद वाली रात से एक बात और याद आती है, जब बाबा के लिए माँ मेहंदी लगाया करती थी और मैं मासूमियत भरी आंखों से उन्हें निहारती रहती। वो मेरी सवाल भरी नजरों को देख एक छोटा सा प्यारा सा चांद इन हथेलियों पर भी बना दिया करती, और वो चांद का आकार निराकार ना हो जाए इस वजह से मैं पूरा दिन हथेलियों को सीधा रखती और यही सोचती रहती आखिर ये उतरते उतरते लाल रंग कैसे छोड़ जाता है। और जब मेरी मेहंदी चढ़ जाती तो माँ मुस्कुरा कर बोलती कि तुझे तो प्यार करने वाला जीवन साथी मिलेगा। तब उस छोटी सी लड़की को उस लाल रंग के ये बड़े से मायने नहीं पता थे। हाँ, यही प्रेम है जो किसी का नाम हथेलियों में छुपा लेने भर से ही जी लिया जाता है, जो हिना की खुशबू से उन सारे सुनहरी यादों को फिर से अपना बना लिया जाता है। मोहब्बत किसी की मौजूदगी की मोहताज नहीं होती, बस आंखें बंद कर उसे सुकून से अपना लिया जाता है। शायद यही मोहब्बत है जिसमें सांसें छूट भी जाए तो रूह को कैद कर लिया जाता है। थैंक यू सो मच।